वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसी हैं फ्रेंड्स? उम्मीद है सब बहुत बढ़िया होंगे। एक बार फिर से हाजिर है हिंदी प्रेगनेंसी कॉर्नर में आपके लिए एक नई वीडियो लेके। और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूला कीजिए। और जो न्यू है हमारे चैनल पे वो चैनल को अभी से कर लीजिए सब्सक्राइब और साथ में बेल बटन जरूर प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे हमारी और आने वाली वीडियोज़ के, अगर आपने बेल बटन प्रेस करा होगा तो। आज की जो वीडियो है वो है प्रेगनेंसी में अगर आपको सर्दी जुकाम हो जाता है तो उससे आपको कैसे बचना है। वैसे तो आजकल ठंड का मौसम चल रहा है, तो अगर आप प्रेग्नेंट नहीं भी हैं तब भी आपको सर्दी जुकाम वायरल ये बहुत ही जल्दी ये चीजें पकड़ लेती हैं। लेकिन अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो आपको इन्फेक्शन की प्रॉब्लम बहुत जल्दी होती है और बहुत ज्यादा होती है। तो जो जुकाम वगैरह होता है, कोल्ड होता है, जो ज्यादातर होता है हमें इन्फेक्शन के कारण, एलर्जी के कारण, किसी चीज की एलर्जी हो जाए तो। अगर प्रेगनेंसी में आपको जुकाम हो जाता है तो आप कितनी प्रॉब्लम से पीड़ित हो सकती है ये आप अच्छे से समझ सकती हैं, क्योंकि प्रेगनेंसी में छोटी से छोटी बीमारी भी, छोटी से छोटी प्रॉब्लम भी आपको बहुत डिस्टर्ब कर देती है, क्योंकि आप ऑलरेडी अनकंफर्टेबल होती हैं प्रेगनेंसी में। तो चलिए आज हम आपको कुछ ऐसे घरेलू उपाय बताते हैं जिनको यूज करके आप जुकाम से तुरंत राहत पा सकती हैं, चाहे आप प्रेगनेंसी में है चाहे आप प्रेगनेंसी में नहीं है। लेकिन अगर प्रेगनेंसी में है तो ये उपाय जो है जरूर अपनाएं, क्योंकि प्रेगनेंसी में अगर आपको एलर्जी होती है तो आपसे होने वाले बच्चे को भी एलर्जी हो सकती है। तो वीडियो को करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले तो उन लोगों से दूर रहें जिनको ऑलरेडी जुकाम हुआ है, जिनको ऑलरेडी कोल्ड की प्रॉब्लम रहती है, छींकें आती हैं, जहाँ इन्फेक्शन वायरल की प्रॉब्लम है, उनसे जितना हो सके दूर रहें। क्योंकि ये जो जुकाम की प्रॉब्लम होती है ये फैलती है इन्फेक्शन से, एक दूसरे से एलर्जी होने से। दूसरी चीज, अगर कोल्ड बहुत ज्यादा बढ़ गया है तो तुलसी के पत्ते जो होते हैं, तुलसी के पत्तों को पानी में उबाल ले और उस पानी को छान ले। तुलसी के पत्तों को उबाल के छाने हुए पानी में आप नींबू का रस मिला के उसको दिन में 2-3 बार लें। 2-3 दिन भी आपको लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप एक ही दिन में 2 या 3 बार लेते हैं तो सुबह तक, अगली सुबह तक आपको काफी हद तक इन्फेक्ट हो सकता है कि पूरी तरह से जुकाम से राहत मिल जाएगी। अगर कोल्ड की प्रॉब्लम बहुत ही ज्यादा है, ठीक ही नहीं हो रही है, तो फिर आप ऐसा करें, अदरक का जूस निकाल लें, अदरक को पीस के जूस निकाल लें और उस जूस में सिंखी होती है, पंसारी की दुकान से आपको मिल जाएगी, सिंखी और काली मिर्च दोनों को मिक्स करके अदरक का जूस डाल के छोटी छोटी गोलियां बना लें और थोड़ा सा उसमें शहद और हल्दी भी आप डाल सकती हैं अगर आप चाहें तो। ये गोलियां जो है इसको मेडिसिन की तरह आप लेती रहें जब तक कि आपको कोल्ड से पूरी तरह से राहत ना मिल जाए। इसके अलावा जब भी आपको कोल्ड की प्रॉब्लम हो या ना भी हो तो किसी दूसरे का टॉवल, स्पेशली जिसको ऑलरेडी कोल्ड हुआ है उसका टॉवल, रुमाल या किसी भी कपड़े को ना छुएं और हाथ हमेशा धोएं जब भी आप खाना बनाती हैं या खाना खाती हैं। या वैसे भी कोशिश करें दिन में जितनी बार भी हो सके पॉसिबल आप हाथ जरूर धोएं अपने। काली मिर्च को अच्छे से सेक के पीस लें और उसमें थोड़ी सी शक्कर मिला के थोड़ी थोड़ी देर बाद उसको पानी के साथ खाती रहें। इससे भी आपको कोल्ड में काफी ज्यादा और जल्दी राहत मिलेगी। उम्मीद है ये वीडियो आपको काफी अच्छी लगी होगी, क्योंकि आज के मौसम में वैसे ही वायरल की बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो रही है और अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो आपको इससे गुजरना ही पड़ेगा। तो अगर वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे साथ जुड़े रहिए ऐसी और वीडियोज के लिए। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाजत। धन्यवाद।